हेलो गाइस, फिर भी आपका अपना चैनल पे मेरी वीडियो से आप लोगों को स्वागत है। हाँ दोस्तों, मैं भी आज आ चुके हैं आने वाले जंगल से खिलौना का ढूंढने के लिए। देखो दोस्तों, कितना बड़ा जंगल है यहाँ पे। देखो दोस्तों, कितना घन है इसी जंगल। देखो दोस्तों, मेरा को तो कहाँ पे टॉयज मिलेगा, तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाएँगा टॉयज। देखो दोस्तों, उस जंगल का अंदर देखो कितना घन है। मेरा को तो मुश्किल हो गया, टॉयज कहाँ पे तो मिलेगा, मेरा को भी तो पता नहीं। तो दोस्तों आगे बढ़ के हम देखते हैं, ज़रूर उसी जंगल पे हमको मिल गया खिलौना। तो चलो फिर से दूसरा वाला साइड में देख लेते हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पे देखो, थोड़ी सी जंगल को हटा हटा करके देखना पड़ेगा। देखो इतना घन है इसी जंगल, तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं, मैं आप लोगों को ज़रूर ढूंढ करके देख लेते हैं आप क्या क्या खिलौना चाहिए मेरा को यहाँ पे। देखो दोस्तों, वहाँ पे देखो नीचे से हमको मिल गया कि नहीं। अरे भाई साहब, देखो दोस्तों सामने यहाँ पे देखो दोस्तों, इधर से देखो, यहाँ पे बहुत दूर दूर से दिख गया। अरे भाई साहब, यहाँ पे देखो हमारा आसपास कितने सारी टॉयज। देखो दोस्तों, तो भी नीचे कुछ कुछ टॉयज, देखो ऊपर से भी कुछ कुछ टॉयज है। देखो दोस्तों, कोई कोई टॉयज ऊपर से जो कि पेड़ का ऊपर जंगल का तरफ है। देखो दोस्तों, वहाँ पे भी देखो, पेड़ का अंदर से भी देखो दोस्तों। अरे भाई साहब, कितना सारा खिलौना यहाँ पे सिर्फ मेरा को मिल गया। देखो दोस्तों, यहाँ पे देखो मिलिट्री वाला गाड़ी, देखो दोस्तों वो भी नया कंडीशन में देखो दोस्तों मिल गया। तो चलो उसको भी यहाँ पे साइड में रख देते हैं। देखो, और देखो दोस्तों, यहाँ पे देखो वाइट रेड, यहाँ पे देखो दोस्तों जंगल का अंदर से फंस रहा है। हाँ दोस्तों देखो, ये तो कौन सा बड़ी वाली गाड़ी दिख गया। अरे भाई साहब, यहाँ पे लिखा हुआ है भी सीमेंट। देखो वाह, पीछे भी लिखा हुआ है मिक्सचर, लगती है मिक्सचर का गाड़ी। देखो दोस्तों, उनका हंडी कैसे घूम रहा है। देखो दोस्तों, वाह, सुपर वाला मिनी डंपर ट्रक, वाह, वो तो मिक्सर गाड़ी। चलो उसको हम साइड में रख देते हैं। फिर से आगे देखो, अरे भाई साहब देखो दोस्तों, वो तो बहुत मज़ेदार टॉयज। देखो वो तो सुपर वाला गाड़ी, वाह। देखो दोस्तों, सुपर वाला कार, रेसिंग कार। तो दोस्तों चलो, अभी अभी हमारा को 4 टॉयज मिल गया। फिर से आगे देखो दोस्तों, वहाँ पे जो कि छोटी सी बाली पेड़ के अंदर से देखो। अरे भाई साहब, ओ देखो दोस्तों, वाह, हमको तो ऑटो रिक्शा मिल गया। देखो दोस्तों, उसी ऑटो रिक्शा का नाम क्या लिखा हुआ है, वो तो इंडिया का ऑटो रिक्शा लग रहा है। अरे भाई साहब देखो, यहाँ पे भी देखो दोस्तों, वो भी कितनी बड़ा वाला गाड़ी, वाह। देखो दोस्तों, सुपर वाला डंपर गाड़ी, देखो वाह। देखो दोस्तों, उसी टॉयज भी बहुत अच्छा कंडीशन में। देखो वहाँ पे भी लिखा हुआ है मिनी डंपर, ओ उनका डाला देखो कैसे हाइड्रोलिंग हो रहा है। देखो दोस्तों, वाह, सो ब्यूटीफुल। देखो दोस्तों, मेरा को कितने सारा टॉयज मिल गया, जो कि बड़ी वाली टॉयज, एक भी छोटा वाला टॉयज नहीं। तो दोस्तों चलो, अरे भाई साहब वहाँ पे भी देखो, मैंने तो घूमने दिख गया यहाँ पे, वो वाला कौन सा गाड़ी। देखो दोस्तों, अरे भाई वो तो बहुत क्यूटदार गाड़ी। अरे भाई ये तो बहुत सुंदर लग रहा है, बट उस गाड़ी गंदा हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं घर से लेकर उसको साफ़ करना पड़ता। तो चलो फिर से हम आगे बढ़ कर जाते हैं। देखो दोस्तों, वहाँ पे भी देखो, सारा का सारा जंगल का अंदर क्या क्या खिलौना मिलेगा। अरे भाई साहब देखो दोस्तों, वहाँ पे भी देखो दोस्तों, रेड रेड क्या दिख गया। अरे भाई साहब, वाह। चलो उसको जल्दी से बाहर निकालते। वहाँ पे कौन कौन सा गाड़ी, देखो दोस्तों, रेड येलो। अरे भाई साहब, उसी गाड़ी तो बहुत ही कलरफुल है। अरे भाई वाह, जेसीबी, देखो मेरा को अभी मिल गया जेसीबी, वाह, कितना मज़ेदार जेसीबी ये है। चलो और क्या है इधर से देखो। अरे भाई साहब देखो दोस्तों, तो उसी जगह पे कितना खिलौना, वहाँ पे भी देखो दोस्तों मिल गया। वाह, रेड कलर का चमकदार ट्रैक्टर, देखो जेसीबी ट्रैक्टर। और क्या देखो दोस्तों, वहाँ पे देखो। चलो उसको जल्दी से सभी गाड़ी को हम बाहर निकालते। देखो दोस्तों, जंगल कितना घन है, जंगल तो बहुत ख़तरनाक है। तो देखो दोस्तों, फिर भी हम मिल गया और एक ट्रैक्टर। देखो दोस्तों, ओ वाला क्या है। अरे भाई तुम क्या है, ओहो हो, वाह, वो तो बहुत मज़ेदार क्यूटदार वाला खिलौना। हाँ दोस्तों देखो, वाह,
मंकी हो तो डांसिंग वाला मंकी देखो दोस्तों मिल गया। कितना सुंदर सा है, वाव सो ब्यूटीफुल है। जंगल का प्रभाव कितना सुंदर सुंदर खिलौना यहाँ पे देखो। इधर से भी देखो, मैंने जो पहला वाला खिलौना यहाँ पे भी। तो दोस्तों मेरा तो खिलौना मिल गया, पर कहाँ पर कलेक्टिंग बकेट हैं। अरे भाई साहब इधर से भी साइड में कुछ दिखाया, देखो दोस्तों उसको अच्छा से। अरे भाई ओ देखो दोस्तों जंगल का ऊपर से, जो कि घाम जंगल का ऊपर जो कितना सारा टॉयज यहाँ पे देखो। अरे भाई वो भी दोनों टॉयज मिला, चलो उसको भी ले लेते हैं। यहाँ पर देखो दोस्तों ये कौन वाला टॉयज है। अरे भाई साहब वो तो मस्त लग रहा है। ओहो हो वाह, सुपर वाला कार देखो दोस्तों, एक फरारी कार वहाँ पे साथ साथ देखो दोस्तों। वो क्या है यहाँ पे, तो ओह कुछ लिखा हुआ है, तो पुलिस देखो दोस्तों। मेरा को अभी पुलिस मिल गया। आप देखो पुलिस के साथ साथ पुलिस का बाइक भी फिटिंग देखो दोस्तों, दोनों गाड़ी मस्त लग रही। तो चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर से आगे बढ़ती है। हमारा कलेक्टिंग बकेट कहाँ पे, तो दोस्तों चलो। अरे भाई साहब मिल गया, यहाँ पे कुछ हुए थे देखो, मेरा को तो अभी पता नहीं, फिर से जाकर देख लेते। वाह देखो दोस्तों, मैंने बोला था ना कलेक्टिंग बकेट, यहाँ पे देखो दोस्तों कलेक्टिंग बकेट तो मिल गया। देखो दोस्तों कलेक्टिंग बकेट के अंदर कितना सारा स्पेस है। अरे भाई साहब कलेक्टिंग बकेट तो पहले मिला, फिर भी देखो दोस्तों ऊपर से देखो दोस्तों। अरे भाई नीचे भी कुछ है देखो दोस्तों, वहाँ पे ट्रैक्टर गाड़ी देखो दोस्तों। पहले जो मिला रेड कलर का, वहाँ पे देखो ब्लू कलर का ट्रैक्टर। उसी ट्रैक्टर देखो एक भी टूटा फूटा नहीं है देखो दोस्तों। और क्या है ऊपर से देखो, अच्छा से देखो दोस्तों जंगल किस तरफ घूम रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। आगे से देखो, वहाँ पे मैंने बोला था ना नीचे से क्या दिख गया। अरे भाई साहब ओ देखो दोस्तों, वो तो बहुत क्यूट वाला गाड़ी लगती है। वाह ये कौन वाला गाड़ी देखो दोस्तों मिल गया, तो कोई मेरा को तो पता नहीं। फिर से अरे भाई साहब वहाँ पे भी देखो जंगल का तरफ कितना सारा खिलौना यहाँ पे मिल गया। लगभग मेरा को इधर से बहुत सारा खिलौना मिलेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। मेरा ऑटो रिक्शा, वहाँ पे ट्रैक्टर, वो वाला गाड़ी तो मेरा पता नहीं। देखो दोस्तों वहाँ पे भी दोनों खिलौना, चलो उसको भर देते हैं बकेट के अंदर। फरारी वहाँ पे देखो दोस्तों मिल गया, कितना मस्त वाला फरारी। इधर से देखो पहले वाले खिलौना यहाँ पे दो जगह पर यहाँ पे मैंने रखा था, चलो उसको भी फटाफट लोडिंग कर देते। ऑटो रिक्शा वाह वो भी फरारी देखो दोस्तों। वाह मिक्सचर गाड़ी देखो दोस्तों, सबसे खतरनाक बड़ा वाला गाड़ी है। वाह देखो दोस्तों वहाँ पे भी मिलिट्री कंटेनर देखो दोस्तों, वाह सुपर वाला मिलिट्री कंटेनर देखो वहाँ पे भी। ओ वाह ट्रैक्टर वाला फिटिंग बुलडोजर, वो वेरी नाइस देखो दोस्तों। वाह वो तो बहुत पावरफुल गाड़ी। अरे भाई वो तो हम बारिश से आ गया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैंने तो टॉयज लेकर घर पे जाना पड़ता। तो चलो हम भी फटाफट लोडिंग कर लेते हैं सभी वाला टॉयज को। देखो दोस्तों डांसिंग मंकी, वाव वो देखो दोस्तों दोनों टॉयज, वाव वो भी रेड कलर का ट्रैक्टर। वहाँ पे भी देखो फुल बॉडी का पार्ट येलो कलर का जेसीबी। तो दोस्तों देखो हमारा बकेट पर कितनी सारा टॉयज तो अभी हो गया। अभी तो देखो बारिश भी हो रहा है, तो चलो उसको लेकर हम घर भी से जाना पड़ता। तो हाँ दोस्तों मेरा बकेट कितना सारा टॉयज पर भर है यहाँ दोस्तों। चलो मैं भी जंगल के अंदर बाहर निकलते हैं। कुछ भी कांटादार पेड़ है, मेरे को अच्छा से जाना पड़ेगा।